सो हेलो गाइस, तो मैं लेके आई हूँ पार्ट 2 फॉर हेल्दी ड्रिंक्स एंड पार्ट 1 मेरी प्रोफाइल में आप जाकर चेक कर सकते हैं। तो सेकेंड ड्रिंक के लिए थोड़े से पानी में यानी 1 कप पानी में थोड़ा सा अदरक उबाल लेंगे। अदरक को ग्रेट करके उबाल लेंगे और देन इसे स्ट्रेन कर लेंगे और फिर कंज्यूम कर लेंगे। तो मैं तो इसको नहीं छान रही हूँ, बट आप छान सकते हो। मुझे ऐसे ही कंज्यूम करना पसंद है। और एंड में मैं ऐड करूंगी 1 टेबलस्पून हनी, थोड़ा सा टेस्टी बनाने के लिए। ये रेडी है। इट्स हॉट एंड इट्स रेडी। ऐसी वीडियोस के लिए मुझे फॉलो करें। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।